वालेकुम, क्या हाल चाल है ब्यूटीफुल पीपल। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है चिकन रैप। और चिकन रैप की बनाने के लिए जो चीज़ें हमें चाहिए वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये 250 ग्राम जो है चिकन है, और ये विनीगर है 1 टेबल स्पून। ये सोया सॉस है 1 टेबल स्पून सोया सॉस। और इसके बाद है ये चिली है 1 टीस्पून रेड चिली। ये साल्ट है, साल्ट जो वो आपने टेस्ट के मुताबिक ले सकते हैं। और 1.5 टीस्पून जो है वो ये गरम मसाला है, ठीक है। तो उसके बाद है ये जिंजर गार्लिक पेस्ट है 1 टेबल स्पून है जिंजर गार्लिक पेस्ट। और ये काली मिर्च का पाउडर है, तो काली मिर्च का पाउडर भी वो आपने जो लेना है वो 1 टीस्पून लेना है। और ये जो है ना लेमन है 1 टेबल स्पून लेमन, ठीक है। तो ये कलर है फूड कलर। तो अब मैं इसको मैरिनेट करूँगी। सबसे पहले मैं डालूँगी सोया सॉस, रेड चिली पाउडर, जिंजर गार्लिक पेस्ट, काली मिर्च का पाउडर, लेमन, गरम मसाला पाउडर और ये फूड कलर थोड़ा सा। अब मैं इसको मिक्स करूँगी। ये सॉल्ट मिक्स करूँगी। इसमें थोड़ा सा मुझे फूड कलर जो वो कम लग रहा था, तो इसलिए फिर मैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर और ऐड करूँगी, क्योंकि ये चिकन जो रैप में डालते हैं ना, तो उसको ज़रा कलर जो है वो येलो येलो हो तो अच्छा लगता है। तो देखें जी, इसको मैं मिक्स करूँगी। जी चिकन हमारा मैरिनेट हो गया। अब मैं इसको 10-15 मिनट के लिए रखूँगी, तो फिर इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ आगे क्या करना है। ये देखें जी 10-15 मिनट्स हो चुके हैं, और अब मैं एक बर्तन लूँगी। मैंने पैन लिया और फ्लेम ऑन करूँगी। ये देखें जी मैंने फ्लेम ऑन की है, और अब इसमें 1 टेबल स्पून जो है मैं ऑयल शामिल करूँगी। 1 टेबल स्पून ऑयल शामिल किया। इसको स्प्रेड करूँगी ऑयल को। इसमें मैं अब चिकन ऐड करूँगी जो मैंने मैरिनेट करके रखा हुआ था। ये देखें, ये देखिए जी, इसको मैं थोड़ी देर के लिए कवर करके रखूँगी। 5 to 10 मिनट्स के लिए मैंने कवर किया, और इसको फ्लेम जो है मैं इसकी थोड़ी सी कम करूँगी। ये देखिए जी हमारा चिकन जो है वो पक रहा है, तो इसको हम देखेंगे 2 मिनट्स के बाद। तो
ये देखिए अब इसका ये जो पानी है ये हमने ड्राई करना है। ठंडा होने के लिए 5-10 मिनट के लिए रख दूँगी। ये ठंडा हो जाता है तो फिर जो है ना हम रैप बनाते हैं। ये देखिए जी, पहले रैप बनाने के लिए यहाँ पे हम सॉस तैयार करते हैं। सॉस रेडी करने के लिए मैंने ये 2 टीस्पून जो है वो मैंने योगर्ट लिया है और 2 टीस्पून जो मैंने मायोनीज ली है। इसमें मैंने 1 चुटकी जो है वो क्यूमन सीड्स हैं और 1 ये चिली पाउडर है और नमक है, तो साथ इसके थोड़ा सा धनिया है। ठीक है, इसको मैं ऐड करूँगी योगर्ट, एक बोल लूँगी। ये देखिए, इसके साथ मायोनीज ऐड करूँगी, साल्ट, चिली पाउडर, ज़ीरा पाउडर और ये धनिया गार्निश के लिए। अब मैं इसको मिक्स करूँगी। ये देखिए जी, सॉस मेरी रेडी हो गई है। उसके साथ ही मैंने जो है वो सैलड को रेडी किया है। ये सैलड है कि ये खीरा है और साथ इसके जो है वो सैलड के पत्ते हैं, साथ जो है ये किडनी बीन्स हैं। अब मैं इसको तीनों चीज़ मैं अब इसको रैप में यूज़ करूँगी। ठीक, देखिए जी, ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसका रैप बनाऊंगी जी। अब हम एक रैप रोटी लेंगे। ये मैंने बाज़ार से रेडीमेड ली हुई है। ठीक है, सॉस लगाऊंगी इसके मिडल में। ये देखिए, इसके ऊपर मैं चिकन ऐड करूँगी। ये देखिए, चिकन ऐड किया, इसके साथ किडनी बीन्स, ये किडनी बीन्स ऐड करूँगी। इसके बाद मैं इसके ऊपर थोड़ी सी चिली सॉस डालूँगी, क्योंकि ये मैंने थोड़ी सी चिली सॉस डाली। बाकी क्यूकम्बर, ये देखिए, लेटस, टमाटर,
टमाटर ऐड किए और इसमें थोड़ा सा ऑनियन। अब मैं इसको रैप करूँगी। ये देखिए जी।